الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله درود پاک پڑھنے کے بے شمار فضائل و برکات ہیں, بہت ساری احادیث, بہت سارے واقعات فضائل درود میں ملتے ہیں. حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ میں نے دوران طواف ایک شخص کو دیکھا جو ہر قدم پر درود پاک پڑھ رہا تھا. اچھا, طواف کی مختلف دعائیں کتابوں میں لکھی ہیں, پہلے چکر کی دعا, دوسرے چکر کی دعا, بڑے وظائف علماء نے لکھے ہیں, مگر آپ فرماتے ہیں میں نے اس شخص کو دیکھا جو ہر قدم پر صرف درود پاک پڑھ رہا. تو میں نے اس سے کہا کہ بھائی طواف کی اور بھی دعائیں ہیں, وہ بھی پڑھو, صرف درود پاک پڑھ رہے. تو کہتا ہے کہ اس میں ایک راز ہے, اور وہ راز یہ ہے کہ میں اور میرے والد صاحب حج کو نکلے تھے. اچھا, اس زمانے میں حج اونٹوں پر, گھوڑوں پر ہوتا تھا, قافلوں کی صورت میں ہوتا تھا. تو ہم پورے قافلے کے ساتھ سفر میں تھے, دوران سفر ہی میرے والد صاحب کا انتقال ہو گیا. اب انتقال ہونا ہی بڑی مصیبت تھی, مگر ایک اور مصیبت یہ آئی کہ میرے والد صاحب کا چہرہ جو ہے وہ سیاہ ہو گیا, پیٹ بھی پھول گیا. میں بڑا غمزدہ ہوا کہ یہ میرے والد صاحب کے ساتھ کیا ہوا. جنگل بیابان تنہا, والد صاحب کی میت ساتھ اور اس میں چہرہ سیاہ ہو جانا. کہتے ہیں میں بڑا دکھی تھا کہ میں نے والد صاحب کا چہرہ ڈھانپا اور بیٹھے بیٹھے میری آنکھ لگ گئی. اب جب خواب آیا تو خواب میں کیا دیکھتا ہوں کہ بڑی حسین و جمیل شخصیت ہیں, لباس بھی بڑا صاف ہے, بڑی کمال کی خوشبو ان سے آ رہی ہے, اور ایسی خوشبو آ رہی ہے جو میں نے اس سے پہلے کبھی سونگھی نہیں ہے. وہ عظیم شخصیت میرے والد صاحب کے پاس آئے, کپڑا ہٹایا, اپنا مبارک ہاتھ میرے والد صاحب کے چہرے پر پھیر دیا. والد صاحب کا چہرہ جو سیاہ ہو گیا تھا, ان کا ہاتھ پھیرنا تھا کہ چہرہ نورانی ہو گیا. اب وہ شخصیت واپس جانے لگے, میں نے پکڑ لیا ان کا دامن. میں نے کہا حضور, ایسی بے سر و سامانی میں, اتنی بڑی تکلیف میں آپ نے میری مدد فرمائی, میرے والد صاحب کا چہرہ نورانی کر دیا, اپنا نام تو بتائیے. اللہ اکبر, وہ شخصیت کہتے مجھے نہیں پہچانتے, میں ہی تو تیرا نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہوں, تیرے والد تھے بڑے گناہگار, مگر یہ مجھ پر کثرت سے درود پاک بھی پڑھا کرتے تھے. جب یہ بیماری میں مبتلا ہوئے تو انہوں نے مجھ سے فریاد کی, بے شک جو کوئی میرا امتی درود پاک کثرت سے پڑھتا ہے میں اس کی فریاد سنتا. اب نوجوان کی آنکھ کھل گئی, یہ سارا ماجرا تو خواب میں ہوا تھا, مگر وہ کہتا ہے جب میں نے والد صاحب کے چہرے سے کپڑا ہٹایا تو چہرہ چودھویں رات کے چاند کی طرح چمک رہا. اللہ اللہ, کہتا ہے حضور مسئلہ یہ ہے, اس لیے درود پاک پڑھ رہا ہوں, مجھے لگ پتا گیا ہے, مجھے سمجھ لگ گئی ہے کہ درود پاک ایسا وظیفہ ہے کہ اگر بندہ اس کو تھام لے تو زندگی میں بھی کام آتا ہے, مرنے کے بعد بھی کام آتا ہے. اور آقا نے اس کو کیا فرمایا کہ جو میرا امتی مجھے فریاد کرتا ہے اور درود پڑھنے والا ہو تو ہم اس کی فریاد سنتے ہیں. کیا خوب بات, سیدی اعلی حضرت لکھتے ہیں نا, فریاد امتی جو کرے حال زار میں, فریاد امتی جو کرے حال زار میں, ممکن نہیں کہ خیر بشر کو خبر نہ ہو, واللہ وہ سن لیں گے فریاد کو پہنچیں گے, اتنا بھی تو ہو کوئی جو آہ کرے دل سے. تو ہمیں دل سے فریاد کرنی ہے, آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک کی کثرت کرنی ہے. آج بھی وہ غلاموں پر مہربانی فرماتے ہیں, نبی پاک کی خاص نگاہ کرم جسے مل جائے اس کے سارے بگڑے کام سنور جاتے ہیں. ہاں, وہ شاعر نے کہا یاد رکھو اگر اٹھ گئی ایک نظر, ایک نظر ہی چاہیے بس, آقا نے توجہ فرمانی ہے ہمارے سارے دکھ درد ٹھیک ہو جانے. یاد رکھو اگر اٹھ گئی ایک نظر, جتنے خالی ہیں سب جام بھر جائیں. اللہ وہ نگاہ عنایت ہمیں بھی عطا فرماتے ہیں, حاضر ہے درے دولت پہ گدا,
सरकार तवज्जो फरमाए, मोहताजे नजर है हाल मेरा, सरकार तवज्जो फरमाए। आइए मिलकर मोहब्बत के साथ बावाज़े बुलंद दुरूद पाक पढ़ लें। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज जिस मौजू पर मैंने कुछ मदनी फूल पेश करने हैं, नॉर्मली लोग अपनी औलाद के लिए, अपने बच्चों के लिए, आने वाली नस्लों के लिए बड़े परेशान फिक्रमंद रहते हैं। इतना बाज़ औक़ात फिक्रमंद रहते हैं, सोचते रहते हैं जो उनके सोचने का काम भी नहीं होता। आज मैं आपको यकीन करें कुरान और हदीस की रोशनी में इस बयान में हम ऐसी कमाल की बात सीखेंगे कि जिस काम की तरफ तवज्जो दिलानी है, अगर वो काम कर लेना तो इंशाअल्लाह हमारी न सिर्फ औलाद बल्कि आने वाली नस्लों का भला हो जाए। वो कौन सा काम है, वो कौन सा अमल है, आइए सुनते हैं। हजरत यहया बिन इस्माइल रहमतुल्लाह ताला फरमाते, मेरी एक बड़ी बहन थी, वो बीमार हुई तो उनका ज़हनी तवाज़ुन जो है वो डिस्टर्ब हो गया, यानी अब वो समझदारी वाली बातें नहीं करती थी, दिमागी तवाज़ुन बिगड़ गया। 10 साल मेरी बहन जो है वो एक कमरे में रही और बीमार भी रही, हमें पहचानती भी नहीं थी, दिमागी तवाज़ुन ठीक नहीं था। और एक रात यूं हुआ कि मेरे कमरे के दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने कहा रात को इस वक्त कौन आया, मैंने कहा पूछा कौन, तो दरवाजा खटखटाने वाली एक लेडीज की आवाज आई और उसने कहा मैं आपकी बहन हूं। आपने पूछा कौन, कहा मैं आपकी बहन हूं। आप हैरान हो गए कि ये मेरी बहन है, ये कैसे बोलने लग गई और कैसे मुझे पहचानने लग गई और ये कहने लग गई कि मैं आपकी बहन हूं। फौरन दरवाजा खोला, 10 साल बाद मेरी बहन मेरे कमरे में आई, और आई तो मैंने जब उससे बातें की तो वो बिल्कुल ठीक थी, उसका तमाम मामला दूर हो चुके थे। तो मैंने कहा कि ये सब कैसे हुआ, आप तबीयत कैसे ठीक हो गई आपकी। बहन कहती है मैं सो रही थी कि मैंने ख्वाब में देखा कि अल्लाह पाक ने तुम्हारे दादा की नेकी की बरकत से तुम्हारे वालिद मोहम्मद इस्माइल की हिफाजत की और तुम्हारे वालिद मोहम्मद इस्माइल की बरकत से तुम्हारी हिफाजत फरमाता है। तुम्हारे दादा और वालिद जो हैं शेखैन करीमैन हजरत अबू बकर सिद्दीक और हजरत उमर फारूक से बड़ी मोहब्बत करते थे, इसलिए इन दोनों बुजुर्गों ने अल्लाह पाक के हुजूर तुम्हारी सिफारिश की है। अब अगर तुम चाहो तो दुआ करो, अल्लाह अज़्ज़ा वजल तुम्हें शिफा अता फरमाएगा, और अगर चाहो तो तुम्हारे लिए सबर करो तो जन्नत है। यानी उस लड़की को ये ऑप्शन दिया गया कि अगर तुम कहो, वो बुजुर्ग कहते हैं मैं तुम्हारे लिए दुआ कर देता हूँ, शिफा मिल जाएगी, और अगर सबर करो तो जन्नत है। सुभान अल्लाह, वो लड़की बड़ी समझदार थी, कहती है हुजूर जन्नत तो मैं चाहती हूँ मगर अल्लाह की रहमत तो बहुत बड़ी है ना, अगर शिफा भी मिल जाए और जन्नत भी मिल जाए तो इससे अच्छी क्या बात है। करीम के दर से मांगना है तो थोड़ा क्यों मांगना है। कुछ लोग बड़ा किसको कहते हैं थोड़ा थोड़ा मांग रहे होते हैं, या अल्लाह बस यही दे दे, भाई इतना ही दे दे। अरे तुम्हारा दामन थोड़ा है, मेरे रब के खजाने थोड़े नहीं है, हैं? तू करीम ही जो ठहरा तो करम के क्या ठिकाने, तू करीम ही जो ठहरा तो करम के क्या ठिकाने, तू नवाजने पे आए तो नवाज दे जमाने। अब वो लड़की कहती मैंने बुजुर्गों से कहा कि शिफा भी मिल जाए और जन्नत भी मिल जाए तो इससे बड़ी क्या बात होगी। अल्लाह अकबर। अब वो बुजुर्ग कहते कि तुम्हारे वालिद और तुम्हारे दादा शेखैन करीमैन से मोहब्बत करते थे, इसकी बरकत से अल्लाह ने तुम्हें शफा भी दे दी और तुम्हें जन्नत की बशारत भी अता फरमाई। अच्छा, ये इतना खूबसूरत वाकया है, इसमें बहुत सारी बातें सीखने को हैं। यहां जहां वालिद और दादा की नेकी की बरकत औलाद को मिल रही है, मगर उसमें नेकी कौन सी थी? नेकी यह है कि सहाबा से मोहब्बत है, शेखैन से मोहब्बत है। सुभान अल्लाह, तो पता चला कि सहाबा और अहले बैत और अल्लाह के नेक बंदों की जो मोहब्बत है ना, वो बंदे को बहुत सारी मुश्किलों से बचा लेती है। सुभान अल्लाह, जब ही तो हम कहते हैं ना कि हमको सहाबा और अहले बैत से प्यार है, इंशाअल्लाह दो जहां में अपना बेड़ा, हर सहाबिये नबी, हर सहाबिये नबी, हर ज़ौजाए नबी,
अल्लाह पाक हमें सहाबा अहले बैत औलिया और अपने नेक बंदों की मोहब्बत नसीब फरमाए। अच्छा, इसमें सीखने को दूसरी जो बात मिली कि इंसान जब नेकी करता है ना तो वो नेकी सिर्फ उसे फायदा नहीं दे रही होती, उसकी औलाद को भी फायदा देती है, उसकी नस्लों को भी फायदा देती है, उसके घर बार को भी फायदा देती है। और हम बाज औकात नेकी करके या तो नेकी करने से पहले समझ रहे होते हैं यार इसका क्या फायदा है, थोड़ा सा ही तो नेकी है, छोटी सी तो नेकी है, ये नेकी करके भूल जाते हैं, पता नहीं कुछ होगा नहीं होगा। याद रखिए, ना नेकी भुलाई जाती है ना गुनाह भुलाया जाता है। मैं और आप तो भूल जाते हैं मगर अल्लाह की बारगाह में ये सब लिख लिया गया है। बड़ी खूबसूरत हदीस है, जुम्मे के खुतबे में यह हदीस आपने कई बार सुनी होगी। अब प्रॉब्लम यह कि जुम्मे का खुतबा तो हर बार सुनते हैं, समझ तो आता नहीं, ना कभी कोशिश की इमाम साहब से पूछने की या कोई ट्रांसलेशन तो लूं। यार हर जुम्मे को जुम्मे का खुतबा सुनता हूं, समझ नहीं आता इमाम साहब क्या बोल रहे होते हैं, हालांकि इतने कमाल के उसमें मैसेजेस होते हैं। उसमें एक हदीस आती है, अल बिर्रु ला यबला व ज़म्बु ला युंसा व दयानु ला यमूत इमल मा शिक्तकमा तदीन तुदान। याद आ रहा है, सब सर भी हिला रहे हैं। हाँ यार ऐसा कुछ इमाम साहब बोलते तो हैं, हैं? आधों को तो याद भी होगी मगर माना नहीं पता। आप बिलीव करें, यकीन करें, ये ऐसी हदीस है जो झंझोड़ देती है, जो हिला देती है। अगर इसका माना पता हो ना, क्या कमाल का मैसेज है इसमें। फरमाया अल बिर्रु ला यबला, फरमाया नेकी कभी पुरानी नहीं होती है। हाँ, नेकी बाकी रहती है, फलती रहती है, महक निकलती रहती है, नेकी पुरानी नहीं होती। अल बिर्रु ला यबला, फरमाया वज़म्बु ला युंसा, गुनाह भुलाया नहीं जाता। बदकिस्मती यह है कि हम अपने गुनाह कर करके भूल बैठे। हमारे बुजुर्गों से बचपन में कोई खता हो ना तो वो उसे याद करके रोया करते थे। हम तो रोज गुनाह कर रहे हैं, रोज भूल ही जा रहे हैं। जरा मस्जिद में आ जाएं, इज्तिमा में बैठ जाएं, किसी दुआ में आंसू बह निकलें, लगता है यार मैं तो बड़ा नेक हो गया हूँ, मैंने तो बड़ी जबरदस्त नेकी कर दी, 100-200 मस्जिद के डब्बे में डाल दिए, मैं तो सखी भी हो गया हूँ। अरे तुझे तेरी दो नेकियां नजर आ रही है, 500 गुना करके आया, वो शर्म नहीं आ रही? वो किधर गए? वो किस खाते में गए? ये बड़ा प्रॉब्लम है हमारा कि नेकियां सारी याद हैं, गुनाह भूल जाते हैं। मगर सुनो हदीस क्या कह रही है, वह गम बोला युनसा, गुनाह भुलाया नहीं जाएगा। फिर आगे फरमाया वह दयानुला यमूत, फरमाया बदला लेने वाली जात जो है ना, अल्लाह करीम की जात, उसको मौत नहीं आनी है। नेकी भी तुम्हारी पुरानी नहीं हो रही है, गुनाह भुलाया नहीं जा रहा है, और जिसने फैसला करना है, जिसने इसका बदला देना है, वो हमेशा बाकी रहेगा। और आगे पता क्या फरमाया, कर ले जो करना है, जैसी करेगा वैसी भरेगा। काश ये मैं कहता हूं एक ही हदीस जो है ना, इतना बड़ा इंडिकेटर है, इतना बड़ा यू समझिए मैसेज है कि बंदा नेकी करते हुए सोचे कि यार और कर लूं, ये बाकी रहेगी, ये पुरानी नहीं होगी, ये काम आएगी, कहीं ना कहीं इसका फायदा होगा, ये बला को रोक लेगी, ये रिस्क में बरकत ले आएगी, ये बच्चों के लिए भलाई बन जाएगी, यार थोड़ी और कर लूं, थोड़ी और नेकी कर लूं, थोड़े नवाफिल और पढ़ लूं, थोड़ा जिक्र अस्कार और कर लूं, थोड़ा सदका और दे दूं, थोड़ी किसी की मदद और कर दूं, यार ये मेरा अकाउंट बढ़ रहा है। अल बिर्रु ला यबला, नेकी पुरानी नहीं हो रही। और जब जब गुनाह करने को जी चाहे ना तो याद आ जाए, वज़म्बु ला युंसा, यार ये मैं हराम देख रहा हूं, ये भुलाया नहीं जाएगा, ये बाकी रहेगा, इसका जवाब देना पड़ेगा, इसकी मारना पड़ जाए। अल्लाह करे कि ये बात समझ आ जाए। और ये आखिर में फरमाया ना, इमल मा शिक्तकमा तदीन तुदान, कर ले तुझे जो करना। कुछ लोग कहते हैं ना यार चलो यार अभी कर लो बाद में देखेंगे, ये हदीस याद रखना, कमा तदीन तुदान, जो करोगे ऐसी भरो। कोई आजकल खजूर का पौधा लगाकर आम की उम्मीद नहीं रखता है, हैं? अपने घर में नारियल का बीज लगाए और क्या अमरूद नहीं निकल रहे? लोग कहेंगे तबीयत तो ठीक है, नारियल ही निकलेगा, लगाया नारियल, अमरूद कहां से आएगा? तो गुनाह कर करके जन्नत की उम्मीद रखना कैसा? अल्लाह को नाराज वाले नाराजी वाले काम भी करूं और उम्मीद ये है कि जन्नत में चला जाऊं, कबर जन्नत का बाग बन जाए, नमाजें भी कजा हो रही हैं। खुद सोचो ना, बीज कौन सा लगा रहे हो? अगर जन्नत में जाना है तो जन्नत वाला रास्ता भी तो इख्तियार करना पड़ेगा ना।
अब मिसाल के तौर पे मैं इस वक्त फैजान मदीना से उसके करीब से आ रहा हूं मलीर। अब मलीर आने के लिए मुझे शारा फैसल लेना पड़ा ना। अब मैं कहूं मैं सुपर हाईवे जा रहा हूं, दुआ कर दे मलीर पहुंच जाऊं। लोग कहेंगे हजरत पहले रोड तो मलीर का ले फिर दुआ करवाएं कि रश ना मिले। हैं रोड आपने लिया हुआ है जनाब हैदराबाद का और दुआ हमसे करवा रहे हैं मलीर की, क्या कहेंगे लोग? सच बताओ। चले मैं थोड़ा सा और इसको अवामी जबान में समझा देता हूं। एक बच्चा है, इमाम साहब को मिला, कहता है इमाम साहब दुआ कर दे मैट्रिक में पास हो जाओ। मैट्रिक के इम्तिहान भी हो रहे थे, दूसरी दिन आया इमाम साहब को भी रोका, तीन नमाजियों भी कहा जरा आप सब दुआ कर देना मैट्रिक के इम्तिहान में पास हो जाऊं। अच्छा बेटा चले दुआ कर दे। तीसरे दिन फिर आ गया, दोबारा दुआ कर दे। बच्चा तुम कौन से स्कूल में पढ़ते हो? मैं पढ़ता तो नहीं हूं। स्कूल में नहीं पढ़ते? कह रहे इम्तिहान दिया? नहीं। अरे इम्तिहान भी नहीं दिया, स्कूल में दाखिला नहीं लिया और रोज आके हमसे दुआ करवा रहे हो मैट्रिक में पास हो जाऊं, क्या कहोगे उसको? पागल आदमी हो। हम में से कुछ लोगों का मामला यही है, हजरत दुआ कर दे जन्नत में चला जाऊं, हजरत दुआ कर दे नेक बन जाऊं। बहुत अच्छी बात है दुआएं, मैं खुदा ना खास्ता दुआ को गलत नहीं कह रहा। भाई जन्नत में जाने की दुआ कर रहे हो, कोई दो चार कदम जन्नत की तरफ उठाए भी कि नहीं? कोई नमाजें शुरू की कि नहीं? दुआ कर दे नेक बन जाऊं तो कुछ नेक लोगों की सोहबत भी अपनाई कि नहीं? काम सारे गलत जारी है और रोज दुआएं कर रहे हैं। दुआ भी करनी है मगर उससे पहले कुछ दवा भी तो कर लो ना। खुदारा समझो, बीज जो बोना है वही काटना। हम नेकियां करें फिर अल्लाह से दुआ करें या अल्लाह कबूल फरमा ले, फिर दुआ करें मौला जन्नत अता फरमा दे, फिर मजा है ना। हराम रोजी भी जारी, नमाजें कजा भी हो रही हैं, गंदी महफिलें भी जारी हैं, और तमन्ना क्या है? आला हजरत ने यही बात को अपने शेर में कही ना, काम जिंदा के किए और हमें शौके गुलजार है क्या होना है। कहते काम जहन्नम में जाने वाले किए हैं और शौक जन्नत में जाने वाला है। काम जिंदा के किए और हमें शौके गुलजार है क्या होना है। बड़ी कमाल की बात है। पर मैं छुप के लोगों से किए जिसके गुनाह वो खबरदार है क्या होना है। लोगों से छुपकर गुनाह करते हो लेकिन गुनाह किसके हैं? नाफरमानियां किसकी हैं? अल्लाह की। अल्लाह देख रहा है लोगों से छुप रहे हैं, उसको तो पता है ना जिसकी गुनाह कर रहे हो। यही बात आला हजरत समझा रहे हैं। तो बहरहाल मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, ये हदीस याद कर लो, अल बिर्रु ला यबला व ज़म्बु ला युंसा व दयानु ला यमूत इअमल मा शिक्षक मा तदीनु तुदान। एक और, अब आइए जो नेकियां है ना वो कैसे इंपैक्ट डालती हैं, नेकी आपकी जिंदगी को कैसे खुशगवार कर देती है। बहुत सारे लोग यहां मिलते कहते बीमार हूं, कर्जे में हूं, जिंदगी बड़ी मुश्किल है, प्रॉब्लम्स हैं। तुम प्रॉब्लम का हल कहीं और ढूंढ रहे हो। आओ मैं तुम्हें कुरान और हदीस से बताता हूं कि अगर अल्लाह राजी हो जाए, अल्लाह की रिजा वाले काम बंदा करना शुरू कर दे, अल्लाह मुश्किलें कैसे आसान फरमाता। अल्लाह कुरान में फरमाता है, لِلَّذِينَ أَحْسَنُوا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةً وَلَدَارُ الْآخِرَةِ خَيْرٌ। जिन्होंने इस दुनिया में भलाई की उनके लिए भलाई है और बेशक आखिरत का घर सबसे बेहतर है। तफसीर कुरान सिरातुल जिनान में इस आयत का एक माना यह है कि जो लोग ईमान लाए और अच्छे अमल किए इन्हें दुनिया में भी अच्छा अजर मिलेगा। अच्छे अमल करोगे दुनिया भी अच्छी हो जाएगी। एक और जगह रब फरमाता है, मन अमिला सालिहम मिन ذكرن او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حیات طیبہ। जो मर्द या औरत नेक अमल करे और वो मुसलमान हो तो हम जरूर उसे पाकीजा जिंदगी देंगे। अच्छे अमल करोगे अल्लाह आसान रिस्क वाली बरकत वाली जिंदगी देगा। मालूम यह हुआ कि नेक आमाल की बरकत से बंदा बंदे मोमिन को दुनिया में रिस्क हलाल नेक पाकीजा पुरसुकून सुख चैन और राहत व आराम वाली जिंदगी दे दी जाती है। यही चाहिए ना, राहत भी हो, सुकून भी हो, चैन भी हो, पाकीजा रिस्क हो, तो पता चला नेक बन जाए, अल्लाह के करीब होंगे, अल्लाह दुनिया भी अच्छी कर देगा। अच्छा कुछ लोग बड़ी अजीब बात करते हैं ना, अब दुनिया के लिए भी कुछ होना चाहिए और आखिरत के लिए भी होना चाहिए, आखिरत के साथ साथ दुनिया की भी फिक्र करो। मौलाना साहब मुझे एक बात बताएं, मैं आपको शॉर्टकट बता देता हूं। आप कोई चाहता है आखिरत बेहतर हो जाए, कोई चाहता है दुनिया बेहतर हो जाए, और कोई कहता है यार दोनों को साथ चलाओ। भाई मैं आपको शॉर्टकट बता देता हूं, मुझे बताओ दुनिया और आखिरत का मालिक कौन है?
कौन है? रहमान दुनिया वल आखिरा। वो दुनिया का भी मालिक है, वो आखिरत का भी मालिक है ना। वो दुनिया में भी कर्म फरमाने वाला है, आखिरत में भी कर्म फरमाने वाला है। तो पता चला जिसने रहमान को राजी कर लिया उसने उसकी दुनिया भी बेहतर कर देनी है, आखिरत भी बेहतर कर देनी है। एक ही टारगेट पकड़ लो ना यार, दुनिया का काम अलग होना चाहिए, आखिरत का अलग होना चाहिए, दोनों को मिलाकर चलो। अरे सबको रखो साइड पे, अल्लाह को राजी कर लो, अल्लाह तुम्हारी दुनिया भी अच्छी कर देगा, आखिरत भी अच्छी कर देगा। अल्लाह कैसे राजी होगा? अल्लाह की रजा वाले काम करें जिससे रब राजी होता है, अल्लाह की इबादत करें हैं, उसकी नाराजगी वाले कामों से बचें। तो ये सुभान अल्लाह फायदे हैं। हजरत हसन बिन साले रहमतुल्लाहि तआला ने फरमाते हैं कि नेक अमल, अब देखिए इसके मैं दुनियावी बेनिफिट्स भी बता रहा हूं कि नेक अमल बदन में कुव्वत, दिल में नूर और आंखों में रोशनी पैदा करता है, और इसी तरह बुरा अमल जो है बदन में कमजोरी, दिल में अंधेरा और आंखों में अंधापन लाता। आप देखिए जो नेक बुजुर्ग होते हैं उनका चेहरा नूरानी होता है, हैं बड़ा शाश बशाश, जब भी जाओ फ्रेश फील होते हैं, बड़ा बड़ा उनके अंदर एनर्जी होती है, यानी जो रूहानियत और इंशाल्लाह जन्नत की नेमतें मिलनी वो तो अलग है। अल्लाह उनकी बॉडी के अंदर, उनके जिस्म के अंदर उनको रूहानी ताकतों से नवाज देता है। मैं कहता हूं और कहीं ना जाओ यार, 75 साल के पीरो मुर्शिद हैं हमारे, अल्लाह इनको नेकियों वाली तवील जिंदगी अता फरमा। आप यकीन करें जवान आदमी थक जाता है, मगर अल्लाह पाक ने जो उनको ताकत दी है, रूहानियत दी, अल्लाह इसमें और इजाफा फरमाए, नजरे बद से बचाए। रोजे में हमारी आवाज नहीं निकलती असर के बाद, वो असर के बाद मदरी मुजाकरा कर रहे हैं, रात को तरावी के बाद मदरी मुजाकरा कर रहे हैं, फिर खुसूसी मदरी मुजाकरा कर रहे हैं, फिर सहरी, बंदा सहरी इफ्तारी में तो कहता है अकेले में करूंगा यार थकन लगती है, वो सहरी भी अवाम में कर रहे हैं, वो इफ्तारी भी अवाम में कर रहे हैं। ये क्या रूहानी ताकत है भाई, हमारी आंखों के सामने है ना। अच्छा अगर आपको ये बात समझ नहीं आ रही ना, अब आपके खानदान में तो 75 साल का बुजुर्ग हो उसकी हालत देख लो। चलो यहां मैं एक और बात भी कर लू, बहुत प्रेशर देते हैं लोग यार अमीर अहले सुन्नत से मुलाकात करवा दें। मैं उनको एक सवाल पूछता हूँ यार, अगर आपके घर में 75 साल के दादा हैं, कहते हैं, मैं कहा मुझे 50 आदमी आपके दादा से मिलवाने हैं, कहते नहीं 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 दादा 50 आदमी से मिलेंगे तो बीमार हो जाएंगे। यार तुम्हें अपने दादा की फिक्र है तो पीरो मुर्शिद का भी ख्याल रख लो, उनसे 2-5 हजार आदमी मिलना चाहते हैं, तो अगर कभी मुलाकात ना हुआ करे तो दिल छोटा ना किया करो। ये बुजुर्ग हमारे दरमियान है, हम दीदार कर लेते, यही बड़ी नेमत है। हाँ ये सलामत रहे यही हमारे लिए बहुत है। अब ये देखो रूहानियत, नेक आमाल कैसे अल्लाह ताकत दे देता है। एक बुजुर्ग के बारे में आता है अल्लामा अबू तैयब तबरी रहमतुल्लाह ताला, आपने 100 साल से ज्यादा उम्र पाई, 100 साल की उम्र में भी आप बड़े तगड़े थे, जिस्म भी नॉर्मल था आपकी, जो है वो दांत भी ठीक हैं, आंखें भी ठीक हैं, सुनते भी ठीक थे। तो लोगों ने कहा हजरत आप 100 साल में भी जवान, ये कैसे? इस उम्र में तो आंखें कमजोर हो जाती हैं, दांत कमजोर हो जाते हैं, गिर जाते हैं दांत, समात नहीं रहती है, पैरों में हिम्मत नहीं रहती है, आप बिल्कुल फिट फाट। क्या प्यारा जवाब दिया, कहते जवानी में ना मैंने इन आजा से अल्लाह की नाफरमानी नहीं की, अल्लाह ने बुढ़ापे में मेरे आजा सलामत रख दिए। आए हाय बड़ी गहरी बात है। लोग कहते हैं सदा जवान होने का फार्मूला चाहिए, फला कुश्ते खाओ तो फला दवाइयां खाओ। आओ मैं फार्मूला बताता हूं, तुम जवानी गुनाहों से बचा कर गुजार लो, अल्लाह तुम्हारा बुढ़ापा अच्छा कर दे। जवानी में जरा इतना अल्लाह को नाराज करना है, सारे गलत काम करने हैं, फिर बुढ़ापे में तो खुद देखे कैसे पड़े हुए होते लोग, अकल चली जाती है कई लोगों की। तो अगर चाहते हो ना बुढ़ापा अच्छा रहे, फ्यूचर देखिए, आज मैं बयान ही फ्यूचर पर कर रहा हूं, आने वाली नस्लें, औलाद और अपना बुढ़ापा, इन तमाम चीजों की बेहतरी का फार्मूला यह है कि जिंदगी अल्लाह की रिजा में गुजार रहा, नेक अमल करते जाओ, अल्लाह तुम्हारी सेहत अच्छी कर देगा, तुम्हें ताकत अता फरमाएगा, तुम्हें तुम्हारे चेहरे पर नूर अता फरमाएगा, तुम्हारा बुढ़ापा अच्छा कर देगा, तुम्हारी औलाद को बरकतें देगा, तुम्हारी आने वाली नस्लों को भी बरकतें अता फरमाएगा। ये वो प्लानिंग है, फ्यूचर प्लानिंग, कि बंदा जिंदगी गुनाहों से बचकर गुजारे। लोग कहते हैं बड़ी मुश्किल में हूं, बड़ी परेशानी में हूं, आओ कुरान फार्मूला दे रहा है। अल्लाह कुरान में फरमाता है वमन यत्तकिल्लाह यजअल लहू मिन अम्रिही युसरा। अल्लाह कुरान में फरमाता है जो अल्लाह से डरे अल्लाह उसके काम में आसानी फरमा दे। अल्लाह से खौफ तो करो ना, गुनाह से तो बचो, अगर मुश्किल से निकलना है ना तो अल्लाह की फरमाबरदारी करो। एक और जगह रब फरमाता है वमन यत्तकिल्लाह यजअल लहू मखरजा, अगर जो अल्लाह से डरे अल्लाह उसके लिए नजात का रास्ता निकाल देगा।
अल्लाह ऐसे रास्ते निकालता है जब बंदा अल्लाह की फरमा बरदारी करता है। अल्लाह की नाफरमानी भी करते हैं फिर कहते हैं यार पता नहीं कौन सा गुनाह हो गया, मसले हल ही नहीं हो रहे, मेरी दुआएं कबूल नहीं हो रही। अच्छा नमाज पढ़ते हैं, हाँ वो तो कभी कभी पढ़ लेते हैं। अच्छा नमाजें कजा भी हो रही है और उसको इस बात का एहसास भी नहीं कि पता नहीं कौन सा गुनाह कर रहा हूं। अरे भाई तू सबसे बड़ा गुनाह कर रहा है, ये बड़ा मसला है हमारे यहाँ। कोई शराब पिए ना वो कहते ओहो शराब पीता है, जुआ खेले ओहो तो जुआरी है, ये तो चोरी करता है। अच्छा हमने अपने तौर पर गुनाहों की अपनी डेफिनेशन बना ली, यकीनन चोरी शराब जुआ हराम जहन्नम में ले जाने वाला काम, मगर नमाज न पढ़ना ये उससे बड़ा गुनाह है। अच्छा कोई बात नहीं नमाज जुम्मे की पढ़ता है वो कोई गुनाह ही नहीं, हमने भी अपने तौर पर गुनाहों की डेफिनेशन बना ली है। खुदारा अल्लाह के गजब से डरो और जिस दिन अल्लाह की फरमाबरदारी करोगे अल्लाह आपको इंशाल्लाह गैब से रास्ते निकालेगा। कैसे गैब से रास्ते निकलते हैं सुनो, नेकी का फायदा, किसी की मदद करने का फायदा। बड़ा कमाल का वाकया, आज से तकरीबन 150-200 साल पहले का ये वाकया। अरब के किसी देहात में रहने वाला शख्स था जिसका नाम था इब्ने जुदआन। मौसम में बहार में एक बार वो अपने ऊंटों के बाड़े में पहुंचा तो उसके ऊंट बड़े फरबा थे, सेहतमंद थे। ऊंटनी तो बहुत ही सेहतमंद थी, कमाल का उससे दूध उतर रहा था ना, तो ये देखकर उसका सर शुक्र से झुक गया। फिर अचानक उसको कुरान पाक की चौथे पारे की पहली आयत याद आ गई। वो आयत क्या है? लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बू। अल्लाह फरमाता तुम हरगिज भलाई को ना पहुंचोगे जब तक राह खुदा में अपनी प्यारी चीज खर्च ना करो। तो उसने फैसला कर लिया कि इस ऊंटनी और इसके बच्चे को राह खुदा में सदका कर दूंगा कि इतना दूध दे रही है, इतनी अच्छी ऊंटनी है, तो मैं इस ऊंटनी को ही सदका कर देता हूं। सबसे अच्छी चीज थी ये, बड़ी कमाल की बात है। मैं इस आयत और इसके तर्जमे और इसकी तफसील पर थोड़ी देर बाद बात करता हूं, फिर आपको समझ आएगी कि अपनी प्यारी चीज खर्च करने का अजर कितना है। तो इसने क्या किया कि ये ऊंटनी को और बच्चे को साथ लिया और एक पड़ोसी के घर पहुंच गया। पड़ोसी की 7 गरीब बेटियां थी, बड़ा गरीब था। दरवाजा खटखटाया और जैसे ही दरवाजा खोला तो कहा ये ऊंटनी इसका बच्चा, ये आपको तोहफा है। पड़ोसी तो हैरान, दूध देने वाली ऊंटनी मेरे घर आ गई, बड़ी दुआएं दी उसने। अब ये इब्ने जुदआन जो है वो चला गया। कुछ अरसा हुआ तो बड़ा कहत आ गया, पानी भी नहीं, बारिशें भी नहीं हो रही, हर तरफ पानी की किल्लत, एक एक घूंट को लोग तरसने लगे। इब्ने जुदआन ने अपने बेटों को साथ लिया कि चलो पानी ढूंढते हैं। ढूंढते ढूंढते वो एक गार, अंडरग्राउंड एक गार था, उसमें चला गया। जब अंदर उतरा तो कि शायद यहाँ पानी मिल जाए, अंदर उतरा तो पानी में तो गया लेकिन पानी नहीं था बल्कि दलदल थी। बच्चों ने बड़ी आवाजें लगाई, इब्ने जुदआन बाहर ही नहीं निकल सका। बच्चे थोड़ी देर एक आध दिन तो इंतजार किया, लगता है अब अब्बा जी तो गए। ये बच्चे घर आए और अब्बा जी के लिए समझ ले फातिहा पढ़ी और सबने अब्बू का माल आपस में बांटना शुरू किया। फिर सोचा अब्बू के पास एक ऊंटनी भी थी, वो ऊंटनी तो अब्बू ने पड़ोसी को दे दी, लालची बच्चों बच्चा थे, कहा ये तो वापस देनी चाहिए उससे, इतनी कमाल की ऊंटनी थी, भाईजान बड़ा दूध देती थी। पहुंच गए पड़ोसी के पास, कहा आपको याद है अब्बू ने आपको एक ऊंटनी दी थी? कहा बोला हमें वापस चाहिए। अब्बू कहाँ है? कहा वो तो दलदल में गए, निकले नहीं वहां से। पड़ोसी भी कमाल का था, ठीक है तुम्हें चाहिए तो वापस ले लो। ऊंटनी वापस दी और ये पड़ोसी ढूंढने निकल गया अपने मोहसिन को कि ये मुझे इसने बड़े मुश्किल वक्त में मदद की थी, आज मैं इसकी मदद करूंगा। ढूंढते ढूंढते उस गार में पहुंचा, अंदर उतर गया, दलदल नजर आया, इसने आवाजें देना शुरू की तो उस पड़ोसी को करीब से कहीं से सांस की आवाज आने लगी। ढूंढते ढूंढते हाथ लगाया तो उसको अबू जुदआन मिला। अबू जुदआन जिंदा था, बड़ी मुश्किल से उसको खींचा, उसको बाहर निकाला। अब जब बाहर आ गया, सांस बहाल हुई, कहा ए अबू जुदआन ये तो बताओ 8 दिन से दलदल में हो, 8 दिन तक जिंदा कैसे रहे, तुम्हें खाना पानी कैसे मिलता रहा? अबू जुदआन कहता है माजरा बड़ा अजीब है, वाकई में सीने तक तो दलदल में था मगर रोजाना मेरे मुंह के करीब एक दूध का प्याला आता था, मैं वो दूध पी लेता था और उसी वजह से मैं जिंदा रहा। हाँ 2 दिन से मुझे दूध नहीं मिल रहा। पड़ोसी कहता है बात मुझे समझ आ गई है। क्या बात है बताओ तो सही मुझे। क्या बात यह है कि तुमने मुझे ऊंटनी दी थी ना,
मेरे बच्चे रोज दूध पीकर तुम्हें दुआ देते थे, अल्लाह ने मुश्किल वक्त में दलदल में तुम्हें दूध अता फरमाया। कि ये बात तो ठीक है मगर दो दिन से दूध क्यों नहीं मिल रहा था? कि दो दिन पहले तुम्हारे बच्चे आए थे, तुम्हारी ऊंटनी वापस लेकर चले गए। आए हाय हाय, अल्लाह करे ये बात समझ आ जाए। किसी को निवाला खिला दो, अल्लाह तुमसे मुसीबतों को टाल देगा। किसी की गुर्बत में मदद कर दो, अल्लाह तुम्हारे दुख दूर कर देगा। किसी को तुम इंशाल्लाह पानी पिलाओ, उसकी प्यास बुझाओ, अल्लाह तुम्हारी दुनिया और आखिरत की प्यास बुझा देगा। ये बलाएं टलती हैं लोगों की दुआओं से। किसी का हाथ पकड़ लो, इंशाल्लाह मुश्किल में वो रब की रहमत तुम्हारा हाथ थाम लेगी। मगर आज ये वक्त बहुत मुश्किल आ गया है, लोग मदद करते नहीं, धोखा देते हैं। अफसोस तो कभी कभी ये होता है कि एक गरीब आदमी जिसकी थोड़ी सी जमा पूंजी है, चीटिंग करके उससे पैसे छीन लेते हैं यार। कोई फ्रॉड करके, कोई स्कीम बताकर, कोई बड़ा नफा दिखाकर गरीब आदमी बेचारा अपने सारे पैसे जमा करके देता है कि चलो यार मुझे कुछ नफा मिल जाएगा, और वो लेकर रफू चक्कर हो जाते हैं। कभी हाउसिंग स्कीम के नाम पर, कभी नफा दिखाने के नाम पर, कभी मोबाइल कंपनियों के नाम पर, पता नहीं अजीब अजीब फोन आते हैं, अजीब अजीब स्कीमें आती हैं। क्यों करते हो ऐसा चंद सिक्कों के लिए? एक बात याद रखना, जिस तरह इस शख्स ने अपने गरीब पड़ोसी को, उसके बच्चों को दूध मिलाया, उनके दिल से दुआ निकली, अल्लाह ने दलदल में उसे बचा लिया। लेकिन अगर किसी गरीब की बद्दुआ निकल गई ना, ऐसा ना हो तुम और तुम्हारे बच्चे दलदल में गर्क हो जाए। और हमने देखा है, एक बात हमेशा याद रखना, अगर कोई ऐसा मुझे सुन रहा है ना जो थोड़े पैसों के लिए चीटिंग करता है, थोड़े पैसों के लिए धोखा देता है, थोड़े पैसों के लिए सोचता है यार मुझे मिल जाए अगले का बेड़ा गर्क हो जाए, एक बात याद रखना, ये पैसे तो आ जाएंगे मगर साथ तबाही भी तुम्हारे घर आए। हमने अपनी छोटी सी जिंदगी में, मैंने तो देखा है, और बुजुर्ग बैठे इनसे भी पूछ लो, जिसने किसी के पैसे खाए हैं ना, किसी को तकलीफ पहुंचाई है, किसी को धोखा दिया, हमने उसको बर्बाद होते ही देखा है। और जिसके पैसे खाए गए ना, अल्लाह ने फिर उसे खड़ा कर दिया। हाँ, उसको मिल जाता है गैब से, ये खाने वाला बर्बाद होता है। तो मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, ये फॉर्मूला समझ जाओ कि भलाई करो, ये भलाई तुम्हें वापस मिलेगी, लौट के मिलेगी, मुसीबत के वक्त मिलेगी।